हेलो फ्रेंड्स, मु रश्मि स्वागत करुछि रश्मि किचन को। मु आज आपण मानक पई गोटे नुआ रेसिपी नहीं आसी। आज आम प्रस्तुत करबा एग स्टफ कैप्सिकम। तो चलंतु देखि नबा। एग स्टफ्ड कैप्सिकम बनैबा पई हमको ए सब सामग्री आवश्यक। फास्ट देखि नियंतु मैं सब कौन कौन नहीं। एटी गोटे स्पून मु कंचा लंका काटिकी नहीं। एटी 2 स्पून मु धनिया पत्र को भी काटिकी नहीं। एटी 5टी पीस मु कैप्सिकम नहीं। एटी किछि राउंड राउंड शेप रे काटिकी पियाज नहीं। गोटे मीडियम साइज रो पियाज को एटी छोट छोट चॉप करके नहीं। स्वाद अनुसार लुण नहीं। एटी 2-3 स्पून सोरिष तेल नहीं। 4टा अंडा नहीं। एटी सब सुखिला मसला नहीं। हलदी गुंड गोटे स्पून, लंका गुंड हाफ स्पून नहीं। धनिया पाउडर गोटे स्पून नहीं। एटी गरम मसला गोटे स्पून नहीं। तो चलंतु स्टार्ट करबा एबे एग स्टफ कैप्सिकम। तो फास्ट गोटे एमती मिक्सिंग बाउल नहीं जाइए। एबे नैथिबा अंडा गुड़ी को चलंतु आमे फटेकी सब ए बाउल को काढी नबा। तो अंडा सब एमती देला परे काटिकी रखिथिबा पियाज को एबे दे दबा। तापरे काटिकी नैथिबा कंचा लंका को दे दबा। तापरे किछि कटा धनिया पत्र दे दबा। तापरे नैथिबा आमे सुखिला मसला सब दे दबा। फास्ट एठी मु हाफ स्पून लंका गुंड दे दोची। जेहेतु मुझे कम लंका गुंड देइछि, फास्ट मु कंचा लंका ऐड करछि, तो तेणु मुझे बहुत कम ही लंका गुंड ऐड करछि। तापर आमे नैथिबा हाफ स्पून हल्दी गुंड दे दबा, जीरा गुंड दे दबा। तापर किछि गरम मसला दे दबा। लास्ट को आमे स्वाद अनुसार लूण ऐड कर नबा। ए सब के भल भाबे चलंतु मिक्स कर नबा। तो देखंतु एठी अंडा और मसला सब भल भाबे हमर मिक्स हो जाइछि। तो चलंतु एबे पैन गरम करी आमे गोटे गोटे फ्राई करिवा। तो गैस ऑन करी एमती गोटे मो पैन दे देइछि। तापर आमे नैथिबा सोरिष तेल को दे दबा। तो तेल गरम होला परे एमती मु 2टी कैप्सिकम रो पीस को दे देइछि। तापर आमे नैथिबा पियाज रो स्लाइस को दे दबा। तो एमती कैप्सिकम पियाज देला परे आमे अंडा रो जो बैटर तैयारी करथिले एबे एमती गोटे गोटे स्पून करे दबा। एमती अंडा देला परे आमे ऊपर ऊपर एमती गोटे गोटे राउंड रो पियाज दे दबा। पुणी तबे कवर करी आमे सिझिबा पई छाडी दबा। लो फ्लेम रे आमे 5 ରୁ 7 मिनिट छाड़ीबा भल भाबे हमर सिझिबा पई। तो 5 मिनिट एबे हमर हो गेलानी। तो चलंतु टे चेक करी पुणी आमे उल्टै नबा। तो अंडा को टिके सावधान से उल्टेबे। तो देखो ए 2 साइड मु बुले के एमती फ्राई कला परे एबे अंडा गुडी को हमर भल भाबे सिझी हो गेलानी। कैप्सिकम भी भल भाबे हमर सिझी जाइछि। तो चलंतु एबे प्लेट को काढी नबा। तो यही हिसाब से चलंतु बाकी कैप्सिकम गुडी को मध्य हम सेमिति फ्राई करि नबा। तो देखंतु एठी मु 2टी कैप्सिकम पुणी दे देइछि। तापर आमे नैथिबा पियाज रो स्लाइस को दे दबा गोटे गोटे। तापर आमे बनै रखिथिबा अंडा रो बैटर को दे दबा। तो बाकी कैप्सिकम गुड़ी एमती उल्टे उल्टे 2 साइड भल भाबे आमे फ्राई करि नबा। तो 4-5 मिनट एमती उल्टे पुणी फ्राई करनेला परे एबे हमर देखंतु भल भाबे होई गेलानी। सब ब्राउन कलर होई फ्राई होई गेलानी। तो चलंतु एबे प्लेट को काढी नबा।
तो देखो मुझे सब काढ़ी नहीं एमती प्लेट को दे देछि टिके राउंड राउंड शेप रे पियाज और टिके धनिया पत्र दे भी सजई देछि। देखो केते सुंदर देखा जाउछि हमर एग स्टफ कैप्सिकम। एग स्टफ कैप्सिकम को आपण स्टार्टर आइटम रे खाई परिबे नचेत जेकोसी मसलादार ग्रेवी सहित दे मध्य खाई परिबे। खाइबा को यह बहुत टेस्ट लागिबो। तो आशा करी आज ये रेसिपी आपण मानको भलो लागिथिबो। बहुत इजी किंतु बनैबे टेस्ट आर बहुत बढ़िया। तो अंडा तो बहुत रेसिपी बनाउछंती तो थरे एमिति ट्राई करंतु देखिबे बहुत पसंद आसीबो। पसंद आसिले लाइक कमेंट शेयर करबा को बिल्कुल भूलिबेनी एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करि नेबे। रहुची धन्यवाद।